और बताएं कि वो एसएससी जीडी की मांगों पे क्या बात रखने वाले हैं। अगर वो हमें हमारा हक नहीं देंगे तो बैरिकेडिंग हम अपने कंधों से उठा के फेंक देंगे। इसलिए मैं अभी 20 मिनट और बहनों को सुनूंगा, फिर मैं अपनी बात रखूंगा और फिर हम लड़ेंगे। हमारी लड़ाई यहाँ किसी व्यक्ति से नहीं है, ना ही हमारी लड़ाई वर्दी पहने हुए लोगों से, ये तो हम में से एक है। हमारी लड़ाई न्याय की, हक और अधिकार के, स्वाभिमान सम्मान की, ये हम लड़ेंगे। इसमें हम पीछे नहीं हटेंगे। इस लड़ाई को लड़ते हम लोग गिर सकते हैं, हमें चोट लग सकती है, लेकिन इस लड़ाई से पीछे हट जाए ऐसा तो हो ही नहीं सकता, कभी नहीं हो सकता। तो 20 मिनट जो बहनें वहां बैठी है मंच पे जो है उनको छोड़ दो, उनको तुम सुनते ही हैं। जो वहां बैठी है और ये दम लेके आई है कि आज कुछ चाहिए, वर्दी चाहिए, वो खड़ी हो जाए। एक दो बहनों को जरूर सुनेंगे जो वहां बैठी है बहनें जो आंदोलन में। कोई तो वीरांगना दम दिखाए, जो वर्दी चाहती वो आए और अपनी बात रखे। तैयार रहना असम की बहनें और उड़ीसा बंगाल की एक एक बहन तैयार रहना। 2-2 मिनट तुम्हें भी सुनेंगे जरूर। यूपी वाले तो भूल गए ना, तो मोर्चा लिया हुआ ये। हाँ, ये तो बड़ी है। एक दिन पहले आ जाओ, मंच पर आ जाओ। ये छोटी बहन है हमारी गीतांजलि, सही पहचान है ना? मैं आसाम की हूँ, मेरा नाम गीतांजलि है, मेरा एक बेटी है। मेरे बेटी ने कहा था पहले, मम्मी आप कहाँ जा रही हो? मैंने कहा दिल्ली जा रही हूँ तक, इसलिए वो जानती थी मैं सुबह 4 बजे उठकर मैं रानी के लिए जाती थी। हमारे गांव में कोई भी बहू या कोई भी बेटी रानी के लिए नहीं जाती, फौज के लिए नहीं जाती, लेकिन मैं गई। मेरी सास, मेरे घर वाले मुझे गंदी नजर से देखती थी, फिर भी मैंने हार नहीं मानी। मैंने रिटेन दिया ईटानगर में, नाहरलगुन, वहाँ मैंने पास किया। उसके बाद मैंने फिजिकल किया, उसके बाद मेडिकल किया। मेडिकल के बाद मुझे घर वाले अच्छे से बात करती थी, जिस दिन मेरे मेरिट में नाम नहीं हुई उन दिन मुझे इतने गाली दी कि मुझे कहने में शर्म आती है। यहाँ में आई घर से फोन के आते हैं, गाली भी देती है, लेकिन मैं हार नहीं, क्योंकि मेरी बेटी कहती थी माँ आप जा रही हो तो फौजी बन के रहना, क्योंकि इस बार मैं फौजी बनकर ही जाऊंगी। जो चर्चा में बैठी हुई ना माननीय प्रधानमंत्री जी, आज इस बेटी एक एक आप पर भारी पड़ेगी। जब यहाँ से निकलूंगी ना, संसद में आग लगा देंगी। यही बेटियां, क्योंकि यही बेटियां पीछे हटने वाली नहीं है। मैं तो खा ली इस बार, आप लोग खा ली तो फिर आगे बढ़िए और चलिए, ताकि हम भी दिखा देंगे इस बेटियां। उसने तो कहा था कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, कहाँ है बेटी पढ़ाई बेटी बचाई? इस बार बेटी दिखाएगी उसकी औकात और उसकी भारी पड़कर। मैं ज्यादा नहीं बोल सकती क्योंकि मैं थोड़ा इमोशनल हो जाती हूँ। आप लोग का यही विनम्र अनुरोध है कि आप लोग हार मान रही, क्योंकि हम लोग लड़की हार नहीं मान रही, तो आप लोग क्यों हार मानिए? आपके अधिकार है, इस अधिकार को लिए हम इस अधिकार को लेकर जाएंगे, पीछे हटने वाले नहीं है। यहाँ यूट्यूब वाले न्यूज वाले आते कहते हैं कि क्या होगा क्या, मैं यही कहती हूँ, मैं इस पर पीछे हटने वाले नहीं हूँ। 27 अक्टूबर से आके मैंने यहाँ जनता नजर रोई थी, मैं आगे क्या होगा नहीं, मैं उस समय से अभी तक मैंने हार नहीं मानी और हार मानोगे नहीं, क्योंकि मेरी बेटी मेरी हौसला है। थैंक यू। भारत माता की, भारत माता की। अब मनोज को करने ठीक है। अब जब प्रोटेस्ट स्टार्ट होगा जब सर बोलेंगे तब धन्यवाद गीतांजलि बहन का। बहन के जीवन संघर्ष और व्यवहार की बात की जाए तो मुझे लगता है कि
कि सूर्य को दिया दिखाने के बराबर हो। देखिए बहन के साथ में हम लोगों ने पिछले 10-12 दिन से हम लोग मौजूद